मैंने दबी आवाज में पूछा, मोहब्बत करने लगी हो? नजरें झुकाकर वो बोली, बहुत। उसने कागज की कई कश्तियां पानी उतारी और ये कह के बहा दी कि समुंदर में मिलेंगे। सुना है काफी पढ़ लिख गए हो तुम, कभी वो भी पढ़ो जो हम कह नहीं पाते हैं। कोई पूछ रहा है मुझसे मेरी जिंदगी की कीमत, मुझे याद आ रहा है तेरा हल्के से मुस्कुराना। उनके दीदार के लिए दिल तड़पता है, उनके इंतजार में दिल तरसता है। क्या कहें इस कमबख्त दिल को, अपना होकर किसी और के लिए धड़कता है। मंजर भी बेनूर था और फिजाएं भी बेरंग थी, बस फिर तुम याद आए और मौसम सुहाना हो गया। हसरत थी दिल में कि एक खूबसूरत महबूब मिले, मिले तो महबूब मगर क्या खूब मिले। तेरे जाने से तो कुछ बदला नहीं, रात भी आई और चांद भी था, मगर